इनका इस वीडियो को पूरा अंत तक लाजमी देखें भाई। ये देखें भाई ने एक प्लेट को प्लेट के साथ जॉइन कैसे बांधा है, कितना गैप देना है, किस हिसाब से वेल्डिंग बांधना है भाई, पूरा बताएंगे। वीडियो को पूरा अंत तक लाजमी देखें भाई। ये देखिए जी भाई, वेल्डिंग मारने का तरीका बता रहे हैं, देखें भाई। बाकी में यार